चलिए तो आज बनाते हैं सिंपल और क्रिस्पी कचौड़ी। सबसे पहले आटे में नमक, अजवाइन और ऑयल मिला करके अच्छे से उसे मिक्स करेंगे। फिर एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे, उसको थोड़ी देर रेस्ट पे छोड़ेंगे। फिर कढ़ाई पे ऑयल डालेंगे। फिर पूरी कचौड़ियों को छोटी छोटी लोई काट के अच्छे से थोड़ा मोटा होने तक बेल के उसको कढ़ाई पे अच्छे से दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी होने तक अच्छे से सेकेंगे। अगर ये सिंपल रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब